दोस्तों उम्मीद है आज आप खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे किसी भी बाइक के इंजन के अंदर से आवाज़ आती है तो उसको किस तरीके से आपने समझना है, किस तरीके से उसको कंट्रोल करना है और किस तरीके से उसको देखना है और किस तरीके से उसको सॉल्व करना है और कैसे हम पता लगाएंगे। सबसे पहले हमने इस चीज़ों को नॉलेज में रखना होता है, यानी कि अपने माइंड के अंदर रखना होता है सेट करके कि ये किस चीज़ की आवाज़ है। अगर हम छोटी छोटी बारीकी चीज़ों को समझेंगे, देखेंगे और इसको इग्नोर नहीं करेंगे तो मेरे दोस्तों यकीन माने हम फॉल्ट को बहुत आसानी से सिंपल तरीके से पकड़ लेंगे। तो आपने जस्ट क्या काम करना है, सबसे पहले आपने इसके अंदर बाइक के अंदर कुछ आवाज़ है वो मैं आगे जाके दिखाऊंगा। एक दफ़ा मैं आपको कुछ बातें आपको बता दूं जो कि करना बहुत ही ज़रूरी, और अगर आप उन पर अमल करते हैं तो इंशाल्लाह आप नेक्स्ट टाइम किसी भी बाइक, अगर आप मैकेनिक हैं तो फिर तो बड़ी अच्छी बात है, अगर नहीं है तो फिर भी कोई बात नहीं है, आप इस वीडियो को देख के सॉल्व कर सकते हैं। देखें भाई, कोई भी बाइक के अंदर से आवाज़ आती है ना, सबसे पहले कुछ मेन रीज़न होते हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि कोई नट बोल्ट वगैरह भी अगर बाज़ दफ़ा ढीला होना तो वो ऐसा हमें महसूस करवाता है जैसे कि इंजन के अंदर से आवाज़ आती है। अब वो नट बोल्ट कौन कौन से होते हैं, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है मेरे दोस्तों के, बाज़ दफ़ा क्लच बॉक्स का जो है ना नट, मेन नट खुल जाता है क्रैंक शाफ्ट के ऊपर, जो क्लच बॉक्स हम बोलते हैं जिसको, उसका नट ढीला भी हो जाए ना तो दोस्तों उसको उसके इंजन के अंदर से आवाज़ ऐसी आती है जैसे कनेक्टिंग राड की आवाज़ आती है। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि जो ये चेसी के अंदर यानी कि इसके जो इंजन के स्टड वगैरह होते हैं, जो बोल्ट वगैरह होते हैं चेसी के साथ यानी कि जुड़े हुए होते हैं इंजन को रोकने के लिए, तो ये भी ढीले होते हैं तो बाज़ दफ़ा ऐसे भी आवाज़ देती है मेरे दोस्तों, क्योंकि ये आगे कुछ ज़ोर लगाती है, झटका लगाती है, जिसकी वजह से बाद में हमें प्रॉब्लम बनती है। हम सोचते हैं कि काश के इंजन के अंदर से तो आवाज़ नहीं आ रही, और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि इंजन की टाइमिंग चेन आवाज़ इतना शोर करती है, और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि अंदर से टूटने की आवाज़ आती है, जिस तरीके से दाने वगैरह भूनते हैं ना, या कोई इस तरीके से आवाज़ आती है कुछ। और दोस्तों उसमें आवाज़ भी कुछ इस तरीके से आती है, एक तो शोर होता है ना, शोर के अलावा की बात कर रहा हूँ मैं मेरे दोस्तों, अगर वो शोर के अलावा कोई और आवाज़ आती है ना तो वो इस वजह से होती है, वो काफ़ी ज़्यादा चलने के बावजूद मेरे दोस्तों ढीला हो चुकी होती है। जब ढीलापन हो जाता है उस टाइमिंग चेन के अंदर तो वो सिलेंडर ब्लॉक के अंदर साथ टच करती रहती है और सिलेंडर हेड को भी काटती रहती है, कभी ऊपर से। अक्सर आप खोलते होंगे तो सिलेंडर हेड को तो अंदर से खराशें निकलती हैं, वो इसी वजह से होती हैं कि वहाँ पर टाइमिंग चेन चलता हुआ हो रहता है और बाद में जब ढीला हो जाता है तो वो वहाँ से टकराता रहता है, इस वजह से भी ज़्यादा आवाज़ आती है और हम सोचते हैं शायद इसके राड की आवाज़ है। जब हम खोलते हैं तो कंफर्म हमें तभी हो जाता है कि भाई राड को हम हिला झुला के देख लेते हैं और छोटी मोटी जो प्रॉब्लम होती है वो हमें देखने के बावजूद ही पता चल जाता है। और बाज़ दफ़ा ऐसी चीज़ें होती हैं कि खोले बगैर ही हर चीज़ जो है ना पता लग जाता है, तकरीबन 99% पता लग जाता है जो आवाज़ की बेस पे होती है। और जो बंद हालत में होती है तो हम उसकी चीज़ को, जो उस चीज़ को हम ठीक तरीके से नहीं समझ सकते, जो बिल्कुल बंद हालत में आती है मोटर बाइक, कोई भी किस्म की बाइक है। अब हमने देखना यह है कि इसकी आवाज़ मैं आपको सुनाऊंगा, आवाज़ बहुत अजीब किस्म की है। आपने ऐसा नहीं करना कि अगर आवाज़ बाइक दे तो आपने इसका इंजन ओपन करना है, नहीं भाई। आपने सबसे पहले इस चीज़ को सोचना है कहीं सबसे पहले नट बोल्ट वगैरह तो ढीले नहीं है, नट बोल्ट हमारे बिल्कुल टाइट होने चाहिए, ख़ासकर जो हमारे इंजन के स्टड वगैरह होते हैं इनको देखना है आपने, नीचे वाला भी देखना है। और उसके बाद आपने इसका जो है ना मैग्नेट टप्पा ओपन करना है, यानी कि मैं वो बताऊंगा जो बिल्कुल आसान मेथड है मेरे भाई। सबसे पहले आपको मैं एक दफ़ा आवाज़ सुनवा दूँ तो आपने ये देखें, अब मैं एक दफ़ा दूसरी साइड पर चला गया, इसका सिलेंसर के जो बोल्ट है ना वो मैं टाइट करने लगा हूँ, कुछ थोड़ी बहुत जो आवाज़ है ताकि आपको क्लियरली समझ में आ जाए, ताकि ये ना हो कि उसमें आवाज़ सिलेंसर की भी आती रहे और बाद में आपको परेशानी बनती रहे और आपको समझ में ना आए। इस चीज़ को भी आपने देखना है। अब मैं एक दफ़ा स्टार्ट कर लेता हूं और उसके बाद मैं आपको सुनवाता हूं आवाज़, बहुत ही बारीकी से इंशाल्लाह एक एक चीज़ को आपको सुनवाऊंगा ताकि आपके जहन में भी रहे। और ये देखें, मैं एक दफ़ा दूसरी साइड पे लेके चलता हूं अपने दोस्तों को, ताकि दूसरी साइड से आपको कंफर्म हो जाए आवाज़ किस तरीके से दे रही है बाइक। इसके अंदर से आवाज़ हेड के अंदर से आती है या टापे के अंदर से आती है या राड की आवाज़ है, ये अभी पता चल जाएगा आप लोगों को।
दोस्तों आपने आवाज़ तो सुनी होगी बाइक की किस तरीके से बुरी आवाज़ें निकाल रही है। इसके अंदर से मुझे ऐसा महसूस होता है कि जैसे टाइमिंग चेन की भी आवाज़ है, राड की भी आवाज़ है और गोटें भी इसकी ख़त्म हो चुकी हैं। लेकिन फिर भी हमने, और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है ना क्लच बक्से का जो नट वगैरह है वो ढीला हो जाता है या खुल चुका हो, बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि क्लच बॉक्स के अंदर प्रॉब्लम आ जाती है। लेकिन मैं इसके जो है ना साइड नहीं खोलूँगा, बिल्कुल भी नहीं खोलूँगा। इसका पहले हमने जो आसान मेथड है दोस्तों वो खोलेंगे। सबसे पहले हमने गियर लीवर को ओपन करना है। ये 3 बोल्ट अदद खोलने हैं टापे के। इसको हमने बाहर निकालना है और इसको हमने ये देखना है कि आया कि यहीं बाज़ दफ़ा ऐसा होता है जो कॉइल गुच्छा होता है ना उसकी कॉइल ढीली हो जाती है मेरे दोस्तों, वो टच करती रहती है बाज़ दफ़ा मैग्नेट के साथ, उसके अब शोर आता रहता है। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि मैग्नेट का नट है ना जो दोस्तों वो लूज़ हो जाता है मेरे दोस्तों। वो बहुत सिंपल तरीके से, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है ना मैकेनिक हज़रात कोई कॉइल वगैरह तब्दील करते हैं भाई, किससे पता भी नहीं होता, लेकिन बाज़ दफ़ा मिस्टेक हो जाती है, इंसान है ना। लेकिन बाज़ दफ़ा अच्छे से टाइटनिंग ना होने की वजह से जब वो बाइक स्पीड में होती है और वो लूज़ हो जाता है मेरे दोस्तों। जब लूज़ हो जाता है तो फिर मैग्नेट जो है ना वाइब्रेट करता रहता है, ठीक तरीके से कार्टर के अंदर बैठता नहीं। जब बैठा भी हुआ होता है ना, लेकिन नट ढीला होने की वजह से राड जैसी आवाज़ निकालता है। वो आपको मैंने आपके सामने से बताई मेरे दोस्तों। अब इसको हम इस साइड से चेक करेंगे। तो आपने एक एक चीज़ को इग्नोर नहीं करना मेरे दोस्तों, एक एक चीज़ को समझना है, हमने लापरवाही नहीं करनी। ये देखें, ये मैंने मैग्नेट टापा उतारा। सबसे पहले आपको मैं इसका मैग्नेट चेक करवाऊंगा आया कि इसके अंदर से। ये देखें प्लेट तो मुझे नज़र नहीं आ रही, लेकिन फिर भी भाई मैं इसको चेक करूंगा घुमा फिरा के आखिर के आया कि इसके अंदर से कोई प्रॉब्लम मुझे कोई महसूस होती है या इसके अंदर है मैग्नेट के, या इसकी टाइमिंग चेन वाला मसला है या कोई इस तरीके से मसला तो नहीं बना। ये देखें मैं इसको हिला जुला रहा हूँ लेकिन मुझे नहीं समझ में आ रही अभी, लेकिन फिर भी हमने मसले को बाहर से देखना है। ये देखें मेरे दोस्तों, ये नट मैंने हल्का सा हिलाया और नट हिलने लग गया। दोस्तों अगर इस तरीके से हम नट बोल्ट को नहीं देखेंगे और हमें महसूस ऐसा होता है कि जैसे ये टाइट है, लेकिन ये टाइट नहीं है, बिल्कुल ढीला है। आपके सामने मैंने देखें बिल्कुल हल्के हाथ से हिलाया और खोला और बाहर की जानिब खुलने लग गया। तो इस चीज़ को आपने मेरे दोस्तों इग्नोर नहीं करना, बिल्कुल फोकस करना है, अपने माइंड से आपने सोचना है। उसके बाद हमने होल्डर लगाया, यानी कि मैग्नेट होल्डर लगाया और 14 mm का हमने जो है ना पाना लिया और इसको अच्छे से टाइट कर देना है मेरे दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से इसी की आवाज़ 100% ओके हो जाएगी दोस्तों। स्टार्ट करने के बाद आवाज़ भी अपने दोस्तों को सुनाऊंगा। आपने इन चीज़ों को, अब देखो ना, अगर मैं इसकी जो है ना साइड खोलता तो कितना मेरा टाइम ज़ाया हो जाना था मेरे दोस्तों। आपने इस चीज़ को भी देखना है ना, कम से कम 15 से 20 मिनट या आधा घंटा हमारा पक्का था दोस्तों इसको खोलने में और बंद करने में। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि सेंटर एक्सल होता है ना, ये लूज़ होने की वजह से भी इंजन जो है ना वाइब्रेशन करता रहता है, यानी कि बाइक वाइब्रेट करती रहती है। और ये नीचे वाला स्टड अक्सर हम इसको चेक नहीं करते, ये भी ढीला होता है। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है हर नट काबला बुल्ट यानी टाइट होने के बावजूद भी मोटर बाइक अगर जो है ना वाइब्रेशन करे ना, तो आपने छोटे छोटे काम ज़रूर करने होते हैं। जैसे कि ये मेन स्टैंड हो गया, एक दफ़ा मैं आपको आवाज़ सुनवा दूं मेरे दोस्तों। बाइक मैंने स्टार्ट कर ली है। दोस्तों ये तो आवाज़ हमारी कंट्रोल हो चुकी है और इसके अंदर आवाज़ तो चलो जो पहले राड जैसी आवाज़ थी वो तो कंट्रोल हमने कर ली है, लेकिन दोस्तों अब इसके अंदर से एक्स्ट्रा आवाज़ किस चीज़ की हो सकती है। मिसाल के तौर पे अब ये मुझे टाइमिंग चेन गोट की भी आवाज़ लगती है इसके अंदर, उसका भी इशू है हल्का फुल्का सा। और दोस्तों अगर इसकी टाइमिंग चेन गोट सेट अगर डाल दिए जाए तो ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा इंजन। यानी कि जो राड जैसी आवाज़ थी वो दोस्तों हमारे नट ढीला होने की वजह से थी, जो कि वो नट हमने टाइट किया। आपने छोटी छोटी लापरवाही नहीं करनी मेरे दोस्तों, इन्हीं से ही हमारा टाइम बचता है। हम थोड़ी सी 1 या 2 या 1.5 मिनट सोच लेना अच्छे तरीके से, हमने किस साइड से शुरू करना है, किस तरीके से मसला है, किस तरीके से ट्रेस करना है। मेरे दोस्तों इसमें यकीन माने कि आप बहुत जल्द ही कामयाब हो जाएंगे अगर छोटी छोटी मिस्टेक्स को आप अच्छे तरीके से सॉल्व कर लेंगे। अगर छोटी छोटी मिस्टेक्स को अगर लापरवाही से, अब देखो ना, जैसे अगर मैं इसका टापा खोलता, किक वगैरह खोलता, पैरदान खोलता, इसका इंजन ऑयल निकालता, मेरा टाइम डबल ज़ाया होना था। और कस्टमर फिर भी ये बोलता कि यार हमने ये इतना कुछ किया, ये इसने पहले क्यों नहीं किया। इस चीज़ को आपने फोकस करना है। खोलने से पहले 100% आपने यकीन, वो तो बाद की बात है, बड़े बड़े मैकेनिक बड़े बड़े दोस्तों से हो जाता है मसला आउट जब होने पे आए। लेकिन मैं तो ये कहता हूँ अगर आप अच्छे तरीके से सोच लेंगे ना तो यकीनन 99% मैं गारंटी देता हूँ कि आपको वक्त ज़ाया होने में आपको बहुत फ़ायदा होगा। यानी कि वक्त आपका ज़ाया बिल्कुल भी नहीं होगा और आपका फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। आप कम टाइम के अंदर अच्छे तरीके से सॉल्व कर लेंगे। दोस्तों
एक मैं आपको और चीज़ बता दूं, आप किसी भी किस्म की बाइक को बहुत ही सिंपल तरीके से ट्रेस कर सकते हैं, चाहे वो करंट का फॉल्ट है, चाहे वो इंजन का फॉल्ट है, चाहे वो फ्रेम का फॉल्ट है, चाहे वो बबलिंग का फॉल्ट है, चाहे वो पेट्रोल एवरेज का फॉल्ट है। दिल लगा के आप काम करेंगे ना तो इंशाल्लाह एक दिन ना एक दिन आप अच्छे तरीके से सॉल्व कर लेंगे। दोस्तों दूसरा चैनल मेरा ये है वेलकम टू बिस्मिल्लाह के नाम से, ये मैंने कुरान पाक का तिलावत का चैनल बनाया है। दोस्तों ये तकरीबन 10 से 11 दिन हो चुके हैं। दोस्तों अगर आप दिल से मोहब्बत से प्यार से तिलावत वगैरह सुनते हैं तो एक दफ़ा आपने इस चैनल को ज़रूर विज़िट करना है। इसमें यह नहीं कि मैं आपको ये कहूँगा कि भाई आप सब्सक्राइब कर लें, लेकिन आपको अच्छा लगे, आपको सुकून मिले, आपको दिल से आवाज़ प्यारी लगे तो फिर आपने लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना है। इस चैनल को लाजमी आपने सब्सक्राइब करना है इसको। अगर आपको अच्छी तिलावत ना लगे, आवाज़ अच्छी ना लगे तो फिर आपने इसको सब्सक्राइब नहीं करना, चाहे मैं जितनी बार भी बोलूं। बात तो वो है ना, जो अगर आपको जो दिल को लगे, जो आपके दिल के अंदर जाके लगे आवाज़, यानी कि अच्छी लगे और आपको कुछ फ़ायदा भी हासिल हो, आपने तभी उस वीडियो को देखना होता है। लेकिन आपने एक दफ़ा विज़िट ज़रूर करना है। अगर आपको दिल से अच्छी लगी है तो फिर तो भाई सब्सक्राइब कर लें। ये डेली बेसिक पे इसके ऊपर वीडियो अपलोड होगी, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा और मुझे फ़ायदा होगा। इंशाल्लाह किसी नए टॉपिक पे मिलते हैं। इजाज़त दीजिए अपने भाई को। अल्लाह हाफिज़।